भूतिया घर की कहानी। गांव के किनारे एक पुराना टूटा फूटा हवेली जैसा घर था, जिसे लोग भूतिया घर कहते थे। कोई भी उस घर के पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। कहते थे कि वहां रात को अजीब अजीब आवाजें आती हैं, और जिसने भी अंदर जाने की कोशिश की, वह डर के मारे वापस भाग आया। राहुल की हिम्मत। राहुल, जो एक साहसी युवक था, उसने इस घर के रहस्य को जानने की ठानी। गांव वालों ने उसे बहुत समझाया, लेकिन उसने उनकी बातों को मजाक में उड़ा दिया। एक रात वह टॉर्च और कैमरा लेकर उस घर में चला गया। घर के अंदर का नजारा। जैसे ही उसने दरवाजा खोला, एक ठंडी हवा का झोंका उसके चेहरे से टकराया। अंदर चारों ओर धूल जमी थी और मकड़ियों के जाले लटके हुए थे। राहुल ने अपनी टॉर्च जलाकर इधर उधर देखा, तभी उसे सीढ़ियों की तरफ किसी के चलने की आवाज सुनाई दी। उसका दिल जोर जोर से धड़कने लगा। उसने हिम्मत जुटाकर ऊपर जाने का फैसला किया। जैसे ही वह सीढ़ियों पर चढ़ा, दरवाजा अपने आप बंद हो गया। अचानक एक सफेद साया उसके सामने आ गया। वह डर के मारे कांपने लगा। भूत का रहस्य। राहुल ने हिम्मत करके पूछा, तुम कौन हो? आवाज आई, मैं इस घर का मालिक हूँ, जिसे सालों पहले मार दिया गया था। मेरी आत्मा तब तक भटकेगी जब तक मुझे न्याय नहीं मिलेगा। राहुल ने गांव के लोगों को यह सब बताया और पुरानी किताबों से जानकारी निकालकर जाना कि इस घर के असली मालिक को उसके रिश्तेदारों ने मार दिया था। गांव वालों ने मिलकर पुलिस को सूचना दी और आखिरकार न्याय हुआ। आत्मा की मुक्ति। जैसे ही अपराधियों को सजा मिली, उस घर से अजीब घटनाएं बंद हो गई। अब वह घर सुनसान नहीं था, बल्कि गांव के लोग वहां जाने लगे और उसे रहने लायक बना दिया। राहुल की बहादुरी से एक और रहस्य सुलझ गया और गांव में फिर से शांति हो गई।